एक आध्यात्मिक व्यक्ति को सिर्फ सत्य ही जीत सकता है। यदि उसको सत्य परोस दिया जाए तभी उसको संतुष्टि मिल सकती है, अन्यथा दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है जो एक आध्यात्मिक व्यक्ति को जीत ले। इसलिए आध्यात्मिक व्यक्ति को जीतना भी आसान होता है और जीतना उतना कठिन भी होता है, क्योंकि